अगर आपके एसी से खराब स्मेल आ रही है तो सिर्फ रूम का एटमॉस्फेयर नहीं बल्कि आपकी हेल्थ भी खराब हो सकती है। नंबर 1, डर्टी एयर फिल्टर्स। अगर आपके एसी के फिल्टर गंदे हैं तो वहाँ बैक्टीरिया और डर्ट जमा हो सकती है जो कि स्मेल का मेजर रीजन बन सकता है। नंबर 2, मोल्ड ग्रोथ। मॉइस्चर की वजह से एसी के कॉइल्स और डक्ट्स में फंगस जमा हो जाता है जिससे मस्टी स्मेल आने लगती है। नंबर 3, क्लॉग ड्रेन पाइप। अगर ड्रेन पाइप ब्लॉक हो जाए तो वहां भी पानी जमा होने लगता है और ये भी स्मेल क्रिएट करता है। इन सब से बचने के लिए एटलीस्ट हर 3 महीने में अपने एसी के फिल्टर क्लीन या रिप्लेस करवाएं। अगर आपको अपने एसी सर्विस की रिक्वायरमेंट नजर आ रही है देन विजिट करें repairbuddy.online या कॉल करें 9220407009 पर।